यूपी कप सिरप कांड के आरोपियों पर बड़ी खबर सामने आई है। आरोपी शुभम जायसवाल के खिलाफ लुकआउट नोटिस जारी किया गया है। शुभम के अलावा अन्य 4 आरोपियों के खिलाफ भी लुकआउट नोटिस जारी किया गया है। शुभम जायसवाल पे 50,000 रुपए का जो इनाम है वो भी यहां पर घोषित किया गया है। तो एक एक करके कोविड कांड के जो आरोपी हैं, जो सूत्रधार हैं, उन पर पुलिस का शिकंजा लगातार देखने को मिल रहा है। इसके अलावा एसआईटी को आरोपी शुभम जायसवाल की तलाश लगातार है, जिसके चलते छापेमारी की जा रही है। शुभम समेत 4 के खिलाफ लुकआउट नोटिस जारी किया गया है।